इनके दोनों घुटने में दर्द रहता है और कमर में हल्का फुल्का रहता है दर्द, और ये लास्ट 2 ईयर से रहता है दर्द। ये मेरे पास दूसरी बार आई हैं और इनका देखते हैं दर्द कैसा रहता है आफ्टर ट्रीटमेंट। हम लोग देखते हैं कि कैसा रहता है दर्द। वो खोल के रखिए, शरीर ढीला छोड़िए, सांस लीजिए लंबी। गर्दन में भी दर्द रहता है, हल्का हल्का रहता है। उल्टा लेटिए पेट के बल, वो खोल के रखिए, शरीर ढीला। गर्दन में भी दर्द रहता है इनको। बस ऐसे करिए, वो खोलिए। सीधा हो जाइए, गर्दन ढीला छोड़ेंगे आपने, ठीक है। हाँ, शरीर ढीला। बस कैसा रहा? हैं? चट बोला से, ओके ठीक। चलिए उल्टा लेटिए इसी पे एक बार और। यहाँ से? हाँ, यहाँ इधर से दोनों ना। ढीला छोड़िए, ढीला ढीला। ये घुटने के लिए देखिए। अब सीधा हो जाइए, आराम से, ठीक है। सर इधर, सर इधर। नीचे आइए, तो खोल के रखना है। शरीर ढीला, आप मत करो, ठीक है। शरीर ढीला छोड़ो, बस। पीठ सीधा करो, ये सीधा करो, सीधा करो, ऐसे रहो, बस सीधा रखो, हाँ ऐसे। ये खड़ा होइए। अभी जो घुटने में दर्द हो रहा था कैसा है अभी दर्द? नॉर्मल है। नॉर्मल है। अब बिल्कुल जैसे आप मेरे पास दूसरी बार आई हैं, दूसरी बार में जो दर्द हो रहा था आपको, है ना, वो अब वो कितना कम है या बिल्कुल कम हो गया है? बहुत कम है। बहुत कम हो गया है। चलिए ठीक है। चलने में जो दिक्कत हो रही थी, चल के एक बार देखिए, चलिए चल के उधर से आइए। दर्द जो घुटने में हो रहा था वो अब नहीं हो रहा है? नहीं, अब नहीं हो रहा है? नहीं। चलिए ठीक, ठीक है।